बकरी भी है, नागरा डब्बा, नागरा डब्बा बीतल। अच्छा तो शौकीनो ये देखिए मेरे बीतल नस्ल की ये बकरी मौजूद है। आप देखिए कि माशाल्लाह से हाइट में भी काफी बड़ी है। तो इसका ये चेक करें माशाल्लाह से, नकोड़ इसका चेक करें, बिल्कुल प्योर बीतल है नागरा डब्बा। ये तो ये भी माशाल्लाह से ये प्रेग्नेंट है या प्रेग्नेंट है। अच्छा ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी बड़ी ये बकरी मौजूद है। इसका जालर चेक करें कि माशाल्लाह से काफी अच्छे यहाँ पर ये सारे बकरियां मौजूद है। तो वन बाय वन मैं आपको सारे दिखाता जाऊंगा। आप वीडियो को बिल्कुल इसकी मत कीजिएगा, वरना आप इस तरह के बेहतरीन नस्ल के और काफी अच्छे बकरी आपसे मिस हो जाएंगे। जी बताइए कौन सा नस्ल है? ये भी बीतल है। अच्छा ये भी बीतल है, ये भी नागरा डब्बा है। तो ये भी प्रेग्नेंट है जी। अच्छा तो ये देखिए कि माशाल्लाह से ये भी काफी अच्छी और काफी बेहतरीन नस्ल की ये भी बीतल नस्ल की ये बकरी मौजूद है। तो माशाल्लाह इसका आप देखिए माशाल्लाह से इसका शौक करें, मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो ये शौक करें, शौक वाली चीज माशाल्लाह से चाचू ने पाले हुए। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से इसका नकोड़ चेक करें, माशाल्लाह से काफी बहुत ही अच्छा है। इन्होंने कानों का लेंथ भी तो और भी दिखाए चाचू। अच्छा तो इसी तरह यहाँ पर और भी बकरियां मौजूद है, मैं आपको और भी दिखाऊंगा। वीडियो को बिल्कुल इसके मत कीजिएगा। अच्छा ये कौन सी नस्ल की? शेरा। ये शेरा नस्ल की है। बीतल शेरा है। बीतल शेरा है। राजनपुरी। अच्छा राजनपुरी। ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत और काफी अच्छे नस्ल की यहाँ पर ये भी बकरी मौजूद है। इसका आप ये देखिए कि माशाल्लाह से इसका पॉइंट चेक करके माशाल्लाह से वो काफी बहुत ही अच्छी ये तो ये भी प्रेग्नेंट है। जी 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 ये भी प्रेग्नेंट है। अच्छा माशाल्लाह से यहाँ पर जितने भी बकरियां मौजूद है वो सारे प्रेग्नेंट है, काफी ये बहुत ही अच्छे नस्ल के। तो इसका बताइए कि माशाल्लाह से ये देखिए कि गाय भी है। तो शौकीनो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी बड़ी बकरी मौजूद है। तो इसका भी एक बार ये देखिए कि माशाल्लाह से इसका शौक करे, शौक वाली चीज चाचू ने पाले हुए। ये देखिए शौक करे माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत है। तो ये कौन सा नस्ल है चाचू? ये मक्की चीनी। ये मक्की चीनी है। जी, जी। अच्छा ये देखिए मक्की चीनी नस्ल की ये बकरी मौजूद है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत बकरी मौजूद है। तो इसका ये बच्चे है। जी जी दो बच्चे, एक नर एक मादी। अच्छा एक नर एक मादी। तो ये बच्चे देखिए कि माशाल्लाह से ये नर बच्चा है इसका। ये देखिए माशाल्लाह से बच्चे को चेक करें कि माशाल्लाह से काफी खूबसूरत और काफी अच्छे नस्ल की ये भी बकरी मौजूद है। इसका एक बार शौक करें। तो शौकीनों ये खास ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से शौक करें। तो यहाँ पर एक राजनपुरी गुलाबी। ये राजनपुरी गुलाबी है। अच्छा ये देखिए कि माशाल्लाह से इसका शौक करें कि माशाल्लाह से इसके कानों का लेंथ देखे कि माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत है। और ये देखिए कि माशाल्लाह सारे बकरी जालर वाले और काफी खूबसूरत अच्छे नस्ल के बकरी है, ये सारे मौजूद है। तो माशाल्लाह से तो ये भी प्रेग्नेंट है। जी जी सुर्ख मक्की चीनी। अच्छा सुर्ख मक्की चीनी। तो शौकीन इसका शौक करे आप, माशाल्लाह से सुर्ख मक्की चीनी है, ये भी प्रेग्नेंट बकरी मौजूद है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत है। तो इसका एक बार शौक करें। यहाँ पर और भी बकरियां मौजूद है, काफी अच्छे और काफी बेहतरीन नस्ल के। यहाँ पर दूध वाली बकरियां भी ही है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितने खूबसूरत है। वहाँ पे चले, वहाँ भी बकरी है। अच्छा वहाँ पर भी बकरियां मौजूद। तो शौकीनो ये देखिए कि माशाल्लाह से काफी बड़ा और खूबसूरत बकरा ये मौजूद है। तो माशाल्लाह से ये चेक करें कि माशाल्लाह से शौक वाला चीज है। तो ये देखिए माशाल्लाह से कितना खूबसूरत और काफी बड़े हाइट का ये बकरा मौजूद है। जी चाचू कौन सा नस्ल के ये बकरे हैं? नागरा डब्बा। नागरा डब्बा बीतल है। बीतल अच्छा ये देखिए कि माशाल्लाह से बीतल नस्ल का ये बकरा मौजूद है ना। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से इसके कान देखिए, कानों का लेंथ देखिए कि माशाल्लाह से कितने बड़े इसके कान है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह झालर वाला ये बकरा मौजूद है। तो इसका ये देखिए नकोड़ देखिए कि माशाल्लाह से प्योर ये नागरा डब्बा माशाल्लाह से बीतल नस्ल का ये बकरा मौजूद है। तो शौक करें, शौक वाले चीज चाचू ने पाले हुए। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितना खूबसूरत और काफी ये बेहतरीन नस्ल का ये बकरा मौजूद है। जी आप बकरे वगैरह सेल भी करते हो? जी जी। अच्छा तो ये बीतल के बच्चों मतलब अगर नर बच्चा हो तो उसका कितना होगा? 70,000 80,000 रुपए के इसके बच्चे हैं। अच्छा 70 और 80 के मुख्तलिफ इनके प्राइजेस है। जी जी। अच्छा तो ये शौकीनो ये देखिए कि माशाल्लाह से काफी यहाँ पर काफी खूबसूरत और काफी अच्छे नस्ल के यहाँ पर सारे बकरियां मौजूद है। और इनमें काफी अच्छे और काफी बेहतरीन नस्ल के दुम्बे भी मौजूद है। तो इन दुम्बों का एक बार शौक करें, दुम्बे भी शौक वाले ये दुम्बे चाचू ने पाले हुए। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से दुम्बे देखे कि माशाल्लाह से काफी बड़े और काफी हाइट में भी बड़े और बहुत ही अच्छे यहाँ पर। तो ये कौन से नस्ल के दुम्बे? कजले। कजले। अच्छा ये देखिए कजला नस्ल का ये दुम्बा मौजूद है। आप इसका शौक करें कि माशाल्लाह से एक बहुत ही काफी अच्छा और काफी शौक वाला चीज चाचू ने पाला हुआ है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से इसका नकोड़ चेक करें कि माशाल्लाह से कितना खूबसूरत है। तो इसी तरह यहाँ पर और भी ये मौजूद है। तो इन कजलों के बच्चे भी आप सेल करते हो? जी जी जी। तो इन कजलों के बच्चों का कितना प्राइस है? मुख्तलिफ 70 90 80। अच्छा इनके भी मुख्तलिफ प्राइजेस है। जी जी। अच्छा तो ये देखिए कि माशाल्लाह से यहाँ पर भी काफी बड़ा दुम्बी मौजूद है। आप इसका एक बार शौक करके माशाल्लाह से कितनी बड़ी और काफी लंबी बकरी मौजूद है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से कितनी खूबसूरत है।
ये तो ये मतलब इनके भी बच्चे यहाँ पर मौजूद है। जी जी जी। अच्छा, तो माशाल्लाह से काफ़ी अच्छे और काफ़ी बेहतरीन नस्ल के यहाँ पर ये दुम्बे भी मौजूद है। तो माशाल्लाह से यहाँ पर काफ़ी बच्चे काफ़ी है। तो ये नर बच्चे या मादी है? नर है। तो माशाल्लाह से ये देखिए कि माशाल्लाह से नर बच्चा ये मौजूद है। तो यहाँ पर एक मुझे ये भी मार रहे हैं। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से काफ़ी खूबसूरत और काफ़ी अच्छे नस्ल के यहाँ पर ये बकरे और बकरियाँ मौजूद है। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से अच्छा, तो ये कौन सा नस्ल है? ये भी बीतल है, लंबे कान में। अच्छा, लंबे कान में ये भी बीतल नस्ल का है। जी। अच्छा, ये नर बच्चे या मादी? मादी है, 3 महीने के बच्चे। अच्छा, तो ये देखिए कि माशाल्लाह से इसके आप कानों का लेंथ चेक करें कि माशाल्लाह से कितने बड़े इसके कान है। तो एक बार ये चीज़ चेक करें। माशाल्लाह से चाचू ने तो काफ़ी अच्छे और काफ़ी बेहतरीन नस्ल के यहाँ पर चीज़ पाले हुए हैं। तो ये देखिए कि माशाल्लाह से बहुत ही खूबसूरत है। तो एक ये गुलाबी, देखिए। अच्छा, राजनपुरी। राजनपुरी गुलाबी। अच्छा, तो ये कितने के? ये 1.5 लाख रुपए। 1.5 लाख रुपए के। जी, इसी जी। तरह यहाँ पर ये देखिए कि माशाल्लाह से प्रेग्नेंट है या? अच्छा, तो ये बकरियाँ ये देखे कि कोई पीछे से मारे कोई आगे से। तो मैं थोड़ा साइड पर हो जाता हूँ। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छे और काफ़ी नया बेहतरीन यहाँ पर बकरियाँ और बकरे मौजूद हैं। मैंने आपको इनका भी शौक कराया। तो आपका भी एक बनता है इन बकरों के और बकरियों के लिए एक लाइक और सब्सक्राइब का। इसी तरह मेरा यही कोशिश रहता है कि मैं आपके साथ अच्छे से अच्छे वीडियो शेयर करूँ। तो आपका भी एक बनता है लाइक और सब्सक्राइब। तो व्यूअर्स, मैंने आज आपको ईद मोहम्मद डेयरी फार्म का भी मैंने आपको यहाँ पर ये बकरियाँ और कचरे वगैरह मैंने आपको दिखाए। और काफ़ी बेहतरीन नस्ल के चाचू ने बहुत ही अच्छे और काफ़ी बेहतरीन नस्ल के यहाँ पर बकरियाँ चाचू ने पाले हुए थे। तो ये मेरी ये उम्मीद रहता है मैं आपके साथ अच्छे से अच्छा वीडियो शेयर करूँ। तो आपका भी एक बनता है लाइक और सब्सक्राइब का। तो ये ईद मोहम्मद का ये कार्ड को भी देखे तो मोबाइल नंबर भी लिखा हुआ है। तो ईद मोहम्मद मिल्क शॉप ये देखे कि माशाल्लाह यहाँ पर ये चाचू ने बहुत ही अच्छे और काफ़ी बेहतरीन नस्ल के यहाँ पर ये बकरियाँ पाले हुए थे। तो आज का हमारा वीडियो इतना ही। उम्मीद करता हूँ अगर आप लोगों की ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि हमारी हर आने वाली न्यू से न्यू वीडियो आप तक पहले पहुँच सके। आज के लिए इतना ही। इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।